الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من رأى عورة فسترها كان كمن أحيا موءودة وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم المؤمن مرآة المؤمن أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بھائی بزرگ اور دوستو اللہ جل جلالہ وعم نوالہ کی جانب سے جو ہمیں شریعت دی گئی ہے اس شریعت میں بہت سارے اعمال ایسے ہیں جو کرنے کے اعتبار سے بالکل مختصر ہیں اور تھوڑے لیکن اجر و ثواب کے اعتبار سے بہت بڑے ہوئے ہیں بہت سارے اعمال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے کہ آگے آدمی کرنا چاہے تو بہت مختصر بہت آسان بہت سہل لیکن اللہ تعالیٰ کی جانب سے اس پر بہت زیادہ اجر و ثواب ادا کیا جاتا ہے دیکھو دنیا کا معاملہ تو بالکل برعکس ہے بالکل الٹا ہے دنیا میں عام طور پر یہ ہوتا ہے چاہے کوئی کمپنی ہو دکان ہو کوئی مزدوری کر رہا ہو تو ہر کمپنی والے کا ہر دکان والے کا اصول یہ ہوتا ہے جو جتنا کام کرے گا اس پر اتنی مزدوری دی جائے گی کوئی ہوٹل میں ہے کوئی کمپنی میں ہے پورا دن کام کرے گا اتنے گھنٹے کام کرے گا تو اس کا اتنا اس پر مزدوری دی جائے گی اتنا کرایہ دیا جائے گا اتنا پیسہ اس کو ملے گا اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت پر شفقت کرتے ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جانب سے ایسے اعمال بیان کیے گئے بندہ کرے گا بالکل سہل بالکل مختصر لیکن اس پر ثواب بہت زیادہ اسی میں سے عمل نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں من رہا عورت جس آدمی نے کسی آدمی کوئی برائی دیکھی کسی آدمی میں کوئی کمی دیکھی بس اتا رہا دیکھنے والے نے کسی کی کوئی برائی دیکھ کر اس کو چھپا دیا پردہ پوشی کر دی لوگوں کے سامنے ظاہر نہیں کیا دیکھو دنیا میں کوئی آدمی ایسا نہیں ہے اس میں برائی نہ ہو کوئی آدمی ایسا نہیں اور انسان تو مرتب کب ہو جانے خطا ہی وہ نسیان انسان کو بنایا ہی ایسا گیا ہے ہر انسان میں جہاں بہت ساری برائیاں ہوگی اس میں خوبیاں بھی ہوگی بہت ساری خوبیاں ہوگی اس میں کچھ برائیاں بھی ہوگی لیکن عام طور پر لوگوں کا مزاج یہ ہوتا ہے لوگ دوسروں کی برائیاں تو بہت بیان کرتے ہیں خوبیاں بیان کرنے والا کوئی نہیں ہوتا ہے جسے سفید کپڑا ہوتا ہے سفید کپڑے میں کالا دھبا ہوتا ہے وہ جلدی نظر آ جاتا ہے آج ہماری آنکھیں بھی ایسی ہو چکی آدمی میں بہت ساری خوبیاں ہیں خوبیوں کو کوئی نہیں دیکھتا ہر آدمی برائی کو بیان کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے جس آدمی نے کسی میں کوئی برائی دیکھی کوئی عیب دیکھا کسی کو کوئی گناہ کرتے ہوئے دیکھ لیا تو سدا رہا جس کو دیکھا گیا وہ بھی چاہ رہا ہے کہ بھائی میرے اس عیب کو لوگ چھپا لے لیکن دیکھنے والے نے لوگوں کے سامنے اس کو ظاہر نہیں کیا واٹس ایپ پہ اس کو عام نہیں کیا اخبارات میں اس کو شائع نہیں کیا کسی اور کے سامنے ظاہر نہیں کیا چھپا کے رکھا دیکھو کتنا مختصر عمل ہے برائی دیکھی چھپا لیا کان کمن احیا موقودتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں کہ یہ آدمی جس نے کسی کی عیب اور برائی دیکھی ہے اس کو لوگوں کے سامنے ظاہر نہ سکتا تھا پھر بھی اس نے لوگوں سے اس کو چھپا کر رکھا اس کو اتنا ثواب ملے گا اتنا ثواب ملے گا وہ آدمی جس نے کسی زندہ ترگون کی جانے والی لڑکی کو نئی زندگی عطا فرمائی ایک لڑکی ہے
तो उसका बाप जिंदा दरगोल करना है, जिंदा दफन करना है। बिल्कुल दफन करने के करीब है, कोई आदमी पहुंच गया और उस आदमी को जो लड़की को जिंदा दफन कर रहा था उसको लड़की को जिंदा दरगोल करने से, दफन करने से रोक दिया। सही सी बात है, इस लड़की को नई जिंदगी अदा की, एक नई जिंदगी लड़की को मिली। अगर ये आदमी वहां ना पहुंचता या उसके बाप को या दफन करने वाले को न समझाता तो ये जिंदा दफन कर देता, लेकिन इसने इसको बचाया तो वो एक नई जिंदगी अदा कर गई। तो वो आदमी जिसने किसी के ऐप को छुपाया है, बहुत से मतलब वायू वैसे होते हैं। एक आदमी है जिसका तकवा लोगों में आम हो चुका है, लोग जानते हैं बहुत मुत्तकी आदमी, बहुत नवाजी आदमी, बहुत दीनदार आदमी है। जाहिर सी बात है, इसको किसी ने जीना करते हुए देख लिया, किसी नाच गाने की महफिल में देख लिया। अब जो आदमी तकवा के एतबार से मशहूर है वो ये चाहता है मेरा ऐप किसी के सामने जाहिर हो, लोगों को पता ही ना चले। बहुत सारे वायु कैसे होते हैं कि आदमी ये चाहता है कि मेरी यह लोगों के सामने जाहिर हो, इससे अच्छा ये है कि मैं दुनिया से चला जाऊं, मेरा इंतकाल हो जाए। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि लोगों के सामने जाहिर होना पसंद नहीं करता है। तो जाहिर सी बात है, जिस आदमी ने ऐसे आदमी के ऐप को देखा और उसने उसको छुपाया तो इसने भी उसको एक नई जिंदगी अदा की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे कि वो आदमी जिसने ऐप को देखा है उसके बाद इसको छुपा दिया है, अल्लाह ताला की तरफ से उसको इतना अजर इतना सवाब दिया जाएगा कि वो आदमी जिसने जिंदा दरगोर जिंदा दफन की जाने वाली बच्ची को जिंदे नई जिंदगी आता है उसको जो सवाब दिया जाता है इसको भी ये सवाब दिया जाएगा। हमारा मिजाज ये बना है, जब भी किसी की कोई ऐप देखे, बुराई देखे, लोगों के सामने चर्चा करने के बजाय, लोगों को बताने के बजाय इसको छुपा दे। हदीस है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाया, कयामत के दिन वो आदमी जिसने लोगों के ऐप को लोगों के सामने, किसी के ऐप को लोगों के सामने जाहिर किया, कयामत के दिन उसको तांबे के नाखून दिए जाएंगे, यानी उसके नाखून तांबे के होंगे और वो उसके जरिए से अपने नुकसान को, अपने गाल को दोष रहा होगा। नजर आइए, दुनिया ही में शोर नाखून आता है, नाखून बड़े हो गए हो, अगर आदमी को कहा जाए कि अपने रुखसार को अपने घर पर पहुंचो, ऐसी तकलीफ होगी। एक बार हदीस में नबी अली की सजा दोस्तान ने बयान फरमाया कि मेराज की रात अल्लाह ताला ने मुझे बुलाया, मेरा एक कौम के पास से गुजर हुआ जिनको मैंने देखा कि इनके नाखून तांबे के, वो उसके जरिए से अपने सीने को और अपने रुखसार को, अपने घर को, अपने चेहरे को पहुंच रहे। मैं जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन हो गए, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया औलाई लदीन यकुलून लुहूम अन्नास व यफऊन फी आरासिक। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया आपकी कौम के, आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो लोगों का गोश्त खाया करते थे, यानी गीबत किया करते थे। गीबत का मतलब होता है पीठ पीछे बुराई करना, पीठ पीछे लोगों की बुराई किया करते थे, और लोगों की बेइज्जती क्या करते थे, लोगों के ऐबों को दुनिया के अंदर उछाला करते थे, इनका ही हाल हुआ करता, इनका ही हाल है। अंदाजा लगाइए, दुनिया के अंदर हमें इतनी सदत नहीं है, इतनी ताकत नहीं है कि दुनिया में दिए गए नाखून से हम अपने नुकसान को दोचे। तब कयामत का दिन होगा, वहां हमारा वो आदमी जो लोगों के ऐप को जाहिर करने वाला होगा उसको तांबे के नाखून दिए जाएंगे, इसके जरिए से वो अपने नुकसान को दोचेगा, अपने सीने को दोचेगा। एक और हदीस में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाया कयामत की अलामत में से है कि लोग एक दूसरे के अयूब को दूसरों के सामने जाहिर करेंगे, लोग खूबियों को बयान नहीं करेंगे। यही हाल है, हर जगह आप देख लीजिए, बात लोग तो ऐसे गुजरे हैं जो लोगों की इज्जत को बचाने के लिए लोगों के अयूब को जाहिर नहीं किया करते। बहुत बड़े बुजुर्ग साहिब आबिद अहमद बिन मेहदी बिन रुस्तम अस्फहानी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे सारी इबादत गुजार। फरमाते हैं एक मतलब बगदाद में था एक औरत, बहुत इबादत गुजार थी, नेक थी, सालेहा थी, मेरे पास आई और मुझे आकर कहने लगी क्या मुझे मेरी इज्जत की हिफाजत कर दीजिए, मुझे बचा लीजिए।
बुजुर्ग कहने लगे आपको क्या परेशानी है, आप बताए बस। एक औरत कहने लगी कि मेरे साथ जबरदस्ती जीना किया गया, मुझे जबरदस्ती जीना पर मजबूर किया गया, मेरे साथ जबरदस्ती जीना किया गया, यहां तक कि मेरे पेट में नुस्खा ठहर चुका है, मैं हामिला हो चुकी हूं। अब मैं लोगों के सामने क्या बताऊंगी, लिहाजा मैं लोगों के सामने यही कहूंगी कि मैंने आपके साथ निकाह किया। बुजुर्ग की नजर में हदीस थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन ला औरतन फसदरहा कानत मताया उकूलतन, जिसने लोगों के ऐब को छुपाया, अल्लाह तआला की तरफ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है कि अल्लाह ताला उसको अजर सवाब अता करे। बुजुर्ग ने कुछ नहीं कहा, औरत चली गई। कुछ महीने के बाद उसका बच्चा पैदा हुआ, विलादत हुई। बाद में लोग पूछने आते थे किसका बच्चा है, औरत वही कहती थी फूला बुजुर्ग आपको दिन रुस्तम जो लोगों में मशहूर है, इबादत गुजार है, इनका बच्चा है। मोहल्ले के इमाम साहब को पता चला, इमाम साहब खुशखबरी सुनाने के लिए मुबारक बाजी देने के लिए बुजुर्ग के पास भी आए, कहा कि आपके यहाँ विलादत हुई, फूला बच्चे की विलादत हुई, आपको मुबारक बात हो। बुजुर्ग ने कुछ नहीं जवाब दिया, हंसते रहे और लोगों के सामने यही जाहिर करते रहे। औरत भी यही कहती रही कि वो मेरे शोहर है, लेकिन किसी वजह से हम दोनों में जुदाई की हो गई, छुपाते रहे। यहां तक कि बुजुर्ग ने अहमद बिन महदी बिन रुस्तम बुजुर्ग ने हर महीने लाजिम कर लिया कि दो दो दीनार उस इमाम साहब के हाथ से भेजते थे कि औरत को दे देना, ये बच्चा जो पैदा हुआ है उस बच्चे का खर्चा भेज दिया करते थे। लेकिन अल्लाह का डरना ऐसा हुआ कि दो साल के बाद उस बच्चे का इंतकाल हो गया। जब बच्चे का इंतकाल हुआ तो इमाम साहब वगैरह फिर इमाम साहब बुजुर्ग के पास आए और आकर तसल्ली दी, ताजियत पेश की, दिलासा दिलाया कि भाई आपके बच्चे का इंतकाल हुआ। तो भी बुजुर्ग ने कुछ नहीं कहा, उनका शुक्रिया अदा करते रहे। फिर कुछ अरसा गुजरा, अचानक चुपके से वो औरत जिसके साथ जबरदस्ती जिना किया गया था, वो औरत बुजुर्ग के पास आई और आकर कहा, शुक्रिया अदा किया और कहा कि आपने मेरी इज्जत की हिफाजत की, मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला कल कयामत के दिन आपकी भी हिफाजत करेगा, आपकी भी बड़ा खुशी फरमाएगा, आपके ऐप को भी अल्लाह ताला लोगों के सामने जाहिर नहीं होने देगा, आपके ऐप को भी अल्लाह ताला छुपा देगा। फिर औरत ने वो दीनार जो बच्चे के लिए बुजुर्ग ने अदा की उनके सामने पेश किया, कहा कि ये आपके लिए जो आपने दीनार दिए तो आपको मैं पेश करती हूँ। अहमद बिन बहदी बिन रुस्तम अस्फहानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि वो दीनार पहले औरत बच्चे के लिए थे, अब आपके लिए, अब आप अपने पास रख लीजिए। गौर करने का मकाम है, इस उम्मत में ऐसे लोग भी गुजरे हैं जो किसी औरत पर तोहमत ना जाए, कोई औरत बदनाम ना हो जाए, उसका जीना का ऐब जिस पर जबरदस्ती जीना किया गया उसका ऐब लोगों के सामने जाहिर ना हो जाए, इसके लिए वो इन तमाम चीजों को बर्दाश्त करते रहे। और उनके सामने सिर्फ यही हदीस थी कि मेरे नबी अलैहि सलाम ने फजीलत बयान की, जो लोगों के ऐब को छुपाएगा, हालांकि वो कुदरत रखता है कि लोगों के सामने जाहिर कर दे, अल्लाह ताला की जानिब से जिंदा दरगोड़ की जाने वाली लड़की को जो अजर सवाब दिया जाता है उसको जिंदगी अदा करने पर जो अजर सवाब दिया जाता है मुझे भी अजर सवाब मिलता है। एक और हदीस में नबी अलैहि सलाम ने बयान किया, मत सतर औरत, जिस आदमी ने दुनिया के अंदर किसी के ऐब को छुपाया, सतरहुल्लाहु फी सतरहुल्लाहु यौम अल-क़यामा, अल्लाह ताला कयामत के दिन इस ऐब को छुपाएगा। आज सब का हाल ये हो चुका है, चाहे अपने मुआशरे में हो, मैंने नहीं बताया था, अगर बीवी के अंदर 100 ऐब है, 100 अच्छाइयां है, 100 अच्छाइयों की तरफ कोई नहीं देखता है, एक बुराई की तरफ हमेशा नजर रहती है, और वो एक ऐप को सिर्फ देखता ही नहीं और उसी को नहीं बताता, लोगों के सामने बयान करता है। मिसाल के तौर पर और भी आप मिसाल ले सकते हैं, हमारे बहुत सारे साथी भी ऐसे होते हैं, चाहे दावत तबलीग की मेहनत करने वाले हो, खानकाह की मेहनत करने वाले हो, हम मदारिस में पढ़ाने वाले हो, सब का याद होता है, उसके अंदर बहुत सारी खूबियां है, खूबियों की तारीफ करते हुए आप किसी को नहीं सुनेंगे कि भाई ये माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहा है, माशाल्लाह बहुत अच्छी मेहनत कर रहा है, माशाल्लाह ये तालीम करता है, कोई बयान नहीं करता है। एक ऐब हुआ, एक बुराई होगी, अभी बुराई हुई सुबह में 2 घंटे भी नहीं हुए, तीसरे घंटे और दूसरे घंटे की तीसरी मिनट पर फलाम देंगे कि वर्षों पर आ जाएगा।
اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایسی آنکھ عطا فرمائے کہ ہم ہمیشہ لوگوں کی خوبیوں کو دیکھنے والے بنے اور لوگوں کی خوبیوں کو دیکھ کر اس کی حوصلہ افزائی کرنے والے. استاد کا کمال بھی یہی ہے, استاد ہے اسے چاہیے کہ شاگرد کے اندر جہاں بہت ساری برائی دیکھے برائی پر اس کو ٹوکے, لیکن جہاں اس کی خوبی دیکھے اس کی خود حوصلہ افزائی کرے. استاد جب حوصلہ افزائی کرتا ہے بچے کا حوصلہ بلند ہوتا ہے, طالب علم کا حوصلہ بلند ہوتا ہے, اور ہر بڑے کا کام بھی ہے باپ کا کام بھی ہے. جب اپنے بچے میں برائی دیکھے تو برائی پر محبت کے ساتھ اس کو ٹوکے, لیکن جہاں پر اس میں خوبی دیکھے اس کی خوبی کو اس طرح بیان کرے اس طرح بیان کرے کہ بیٹے کے دل میں بات پیدا ہو جائے کہ ایسی ہی اچھے کام دوسری مرتبہ بھی کروں گا, تاکہ میرا باپ میری ماں دوسری مرتبہ مجھے اس پر اور انعام عطا فرمائیں گے اور اس کو مضبوط کرے. اللہ تعالیٰ شانوں سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ نے جو باتیں کی دعائیں سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.